तो कानर बाया पूरी पूरी पेटी। आज तो मान्य सरपंच बना रही छोड़ लो। अरे नहीं रे बच्चे यार, चुनाव प्रचार की को मैं चुनाव प्रचार में तो आज टाइम लागे लो। वो तो वो बुरी मंगाए हो जे इतनी लेट जा रही जो पेटी। अरे बुरे कसु पार्टी देवा लागो। अरे जग्गू भाई यार वो कंजूस सालो बुरे कौन सो पार्टी दे बालो जे साला 100 मर्यादा तो एक पैदा हो जो नीत सालो वो तो गांव का लोग भी तो चढ़ा दिया जना वो आज पार्टी दे बताने राजी हो जाए बाप बने तो आज वो जी खुशी कमान दे रहे तो पार्टी। अरे वो गई साल तो बाप बने जो। अरे जग्गू भाई यार वो तो फैक्ट्री लगा मिलो जे हर साल ही बाप बने जे हर साल होली पर ढूंढ खाओ जे अब की बार 8वां नंबर जे सालो पूरी टीम बनाओ लो वो पूरी 12 की 12 जना रुक लो जार टाबरा की लाइन लगा दी है वो तो वो पार्टी दे लो आज। ठीक है चालू तुम्हें ठीक है ठीक। अरे काना वो सालो जग्गो जार मोहल्ला में पूरा बोल दे लो तो आपने तो टोटा पड़ जाला। वो सरपंच आपकी बेटा की पुनः चुनाव लड़ा रहे थे अपनी माँ के खिलाफ तो बिन तो मुद्दों मिल जा लो आपने बदनाम कर बाबू फटाफट भाग लखना और कोई देख ले जल्दी से चाल भाया दे घंटा सुन। ये ढक्कन खोल दे कलाली वारी बोतल को दारू पियाला में तो थारा घर को। ओ ये माँ अरे बेटा अरे मारा लाल अरे मारा पीड़ा सुहारे को बुक तो साया डोल रहे थे रोटी भी कौन खायो भाभी जी लाल पीड़ो को ना तावड़ा में कालो भी पड़ गो। कालो वगो तो काई वगो मारो कानूड़ो थे तो कानूड़ो। अरे माँ मने होट लिया मला ढूंढा चाटवा की आदत को ने मन तो थारा हाथ की रोटी भाव जे अब तो तने सरपंचानी बना रही तेनिका रोटी खाऊं लद्दा पर। बेटा सासरेदार ममता ने दिया 1 महीनों को रूस रुपया। अरे काकी बिन तो बैठी रहा दे पीर का माय नहीं मैं भी देखूं तू आपकी माँ का बे खाओ मार बे कताक दिन रोटी सीमत है। अरे बेटा कोई कब का मी को नावे इंडिया रहती तो गुआर काटनो तो बाजरो काटनो तो काम करनो तो जी सुबह नु ले बैठी छे। अरे बेटा ये गांठ में काई ले थे। अरे राबादे माँ खोल मत तू ये मत दवाई ले जो अस्पताल में से जार चुनाव प्रचार का मायने काम आवेली। अब की बार भी सरपंच की बेटा की बुक खड़ी हो रही है बिना हरार तने अब की बार सरपंच बनानो से। बेटा दवाई से वोट क्या लगला। अरे काकी एक मायने खांसी की सर्दी जुकाम की और ताकत की दवाइयाँ थे और चमनप्राश भी थे। चुनाव प्रचार का मायने गरीबा ने बांटा लागे तो पूरा का पूरा वोट आपा नहीं मिलेला और माँ ने सरपंचानी बन जाएली। अरे बेटा एक शीशी तारी काकी ने भी दे अभी सुआ की सड़ सड़ नाक न करी छे। अरे माँ एक दुआया लुगाए की लेवा की कोने और लुगाए कोई लेवे तो ई के मायने पहली ठंडा की बोतल ले आ रे बा मिलार लेबो करे थे ये तो सूखी तो आदमी लोग ही लेवो थी दवाई ने। बेटा अब गणेश सरपंच का ना पूछ गा जब पंचायत में तेरी गाय न मारी जी की शिकायत ले रे सरपंच को और सरपंच की पंचायत को फैसला तो मैं अगला हफ्ता कमाए ना अगला वीडियो में देखूंगा और फिर मैं बेटा सबकी खबर ले लूंगा एक एक की तू चिंता मत करे। जब तक मैं और ये वीडियो ने खूब देखो और जमर लाइक कर दियो और शेयर भी करता रहो और सबका सब मिले अरे वीडियो में लाइक को कर दो।